हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज हमारे पास है दो R15M और ये वाला जो है आफ्टर मार्केट साइलेंसर और इस वाली में है स्टॉक का। तो दोनों का कंपैरिजन कर लेंगे, आवाज़ देख लेते हैं। तो इस वाली का सुन लिया, आप उस वाली का चेक कर लेते हैं। इसमें लगाया गया है एक्रापोविस, जिसका प्राइस है 10,000 रुपये। और इसकी आवाज़ चेक कर लेते हैं। दोनों की आवाज़ आप लोगों ने चेक कर लिया। वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कर दीजिएगा और चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना।